सांस लेना तो सांस छोड़ो, खाली करो तो बस, खाली करो, बढ़िया। सांस लेना, सांस छोड़ो, वन मोर, सांस लेना है, सांस छोड़ो, सांस। बहुत अच्छा, ठीक है। चलो सांस खींचेंगे, सांस छोड़ेंगे यहाँ, ठीक है। ऐसे कदम कदम ढीला छोड़ो, करवट लो ऐसे, बस सीधा होइए, सीधा होइए, सीधा होइए, सांस लो, छोड़ो। अभी कुछ समझ में आया? फेस उधर, सांस लो तो सांस छोड़ो, ठीक है। थोड़ा ना डाइट बढ़ाइए भोजन, धीरे छोड़ो, धीरे छोड़ो, धीरे छोड़ो। ये शॉट लूज रखिए, नाइस, लूज रखिए, ठीक है। ढीला छोड़ना, ढीला छोड़ दो, ढीला। ऑलमोस्ट ओके। ध्यान रखना, ढीला छोड़ना, बहुत अच्छा, ठीक है ना। हम ना वॉक करके दिखाएंगे फील्ड पर, ठीक कैसा है? वहाँ दर्द है बस, और बाकी जब आए थे तभी से अभी ठीक है। थोड़ी सीधा स्ट्रेट होके चलिए, सीधा होके चलिए, तन के तक जैसे नॉर्मल वॉक करती हैं आप। ठीक है, यहाँ थोड़ा बता रही है कि दर्द है, बाकी सब अभी ठीक है। गले में थोड़ा दर्द हो रहा है।